चलो सर। सर क्या कर रहे हो? सर ये गाड़ी है, ये इसका चेन पॉकेट बिल्कुल ख़त्म है। अभी क्या करना है? चेंज करना है? चेन पॉकेट नया डालेगा, ये तीसरे पे गुम हो जाएगी। ऐसी वीआईपी गाड़ी बन जाएगी। अल्टर बाइक है ये, पैसे लगती हैं इस पर। हाल दो फ्लैश को बंद। बेरिंग पे टूटे हुए हैं। अच्छा ठीक। तो क्या होगा स्टार्ट? बिल्कुल खत्म। गाड़ी के नक्के ख़त्म हो गए। चेन भी ख़त्म है। निकाला। ये भी टूटा हुआ है उस्ताद। ये हमारे राशिद उस्ताद की दुकान है। ये क्या लाया उस्ताद? ये साथ पैनल है, आपकी गाड़ी का टूटा हुआ है। कहना डलेगा। हाँ, ये बोल्ट किट है इस पॉकेट की। इसका गाड़ी चलेगा। सर बेरिंग अच्छा वाला है ना? ये अच्छे वाला बेरिंग एक ही डलता है। कौन सा लिया? हाँ सर। हाँ मुन्नी, आया उस्ताद, आया उस्ताद, आया।